मैं अब उस मुकाम पर आ गया हूँ जहाँ न शिकायत बची है न उम्मीद। बस एक खामोश सा एहसास है जो हर वक्त दिल के साथ लगा रहता है। तुम्हारी याद अब मेरे लिए दर्द नहीं रही बल्कि एक आदत बन चुकी है। ऐसी आदत जो चाह कर भी नहीं छूटती। जैसे सांस लेना बंद नहीं किया जा सकता, वैसे ही तुम्हें याद करना भी बंद नहीं होता। कभी मैं सोचता हूँ कि अगर तुम वापस आ जाओ तो क्या मैं पहले जैसा रहूँगा? शायद नहीं, क्योंकि तुम्हारे जाने के बाद मैं वो शख्स नहीं रहा जो पहले था। वक्त ने मुझे बदल दिया है, लेकिन अजीब बात यह है कि अंदर का खालीपन आज भी वैसा ही है। जैसे कुछ भी बदल जाए मगर एक कमी हमेशा बरकरार रहती है। मैंने जिंदगी में बहुत से चेहरे देखे, बहुत से लोग मिले, मगर कोई भी तुम्हारी जगह नहीं ले सका। शायद मसला लोगों का नहीं था, शायद मसला इस जगह का था जो सिर्फ तुम्हारे लिए बनी थी। और वो जगह आज भी खाली है, जैसे किसी ने वहाँ वक्त को रोक दिया हो। रातें अब भी मेरी सबसे बड़ी आजमाइश है। दिन में मैं खुद को मसरूफ रख लेता हूँ, लोगों के दरमियान हंस भी लेता हूँ, बातें भी कर लेता हूँ। मगर रात होते ही सब नकाब डर जाते हैं। तन्हाई सामने आ खड़ी होती है और फिर तुम्हारी यादें मेरे इर्द गिर्द ऐसे घूमने लगती है जैसे वो कभी गई ही नहीं थी। मैंने तुम्हें जाने के बाद भी रोका नहीं, कभी बद्दिया नहीं दी, कभी इल्जाम नहीं लगाया। शायद इसलिए कि मोहब्बत में इल्जाम की गुंजाइश नहीं रहती। मोहब्बत सिर्फ इंतजार सिखाती है, चाहे वो इंतजार जिंदगी भर का दर्द क्यों ना बन जाए। कभी कभी दिल में एक अजीब सा सवाल उठता है कि क्या तुम्हें भी मेरी कमी महसूस होती होगी, या मैं सिर्फ अपनी ही कहानी में कैद हूँ। मगर फौरन ही दिल खुद को समझा लेता है कि कुछ सवालों के जवाब नहीं होते और कुछ खामोशियाँ ही सबसे बड़ा जवाब होती है। मैंने खुद को मजबूत बनाने की बहुत कोशिश की, मगर सच ये है कि मैं आज भी अंदर से वही टूटा हुआ इंसान हूँ। फर्क सिर्फ इतना है कि अब मैं अपने टूटने की आवाज किसी को नहीं सुनाता। मैंने दर्द को अंदर दफन करना सीख लिया है। अगर कभी तुम्हें ये सब याद आए तो सिर्फ इतना समझ लेना कि कोई था जो तुम्हें सब कुछ मानता था, जो तुम्हारे एक मुस्कुराने पर अपनी पूरी दुनिया भूल जाता था। और आज वही शख्स तुम्हारे बगैर भी तुम्हें दुआ देता है, बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी शिकायत के। यही मेरी मोहब्बत थी, यही मेरी कहानी है और शायद यही मेरी आखिरी हकीकत भी। एक ऐसी हकीकत जिसमें तुम थे और अब सिर्फ
तुम्हारी याद बाकी है।